जबत है कप सिरप 3 जन गिरफ। कुख्यात कप सिरप माफिया लक्ष्मीनारायण अग्रवाल संगे 3 जन गिरफ करिछे। 3 जन को गिरफ करिछे बलांगीर पुलिस। गलाकाल राति कप सिरप चालान खबर पाई बलांगीर पुलिस एसपी को निर्देश ने गोटे स्वतंत्र टीम पत्थर चेपा पासे लुकी थिले। गोटे मिनी पिकअप हठात पुलिस के देखी गाड़ी स्पीड बढ़ई देथिला। तारु तारु पुलिस से उपरे चढ़ऊ करथिला। 5280 बोतल कप सिरप जबत कराइछे, जार बाजार दाम पाखापाखि 9 लाख टका हेबा बोली पुलिस सूचना देइछे। गिरफ कप सिरप माफिया गोलू के बेआईन कप सिरप व्यापार अभियोग ने बार बार गिरफ हो सारी। इथरभिल जेल नु मेडिकल लीव नहीं पैरोल ने आसिक कप सिरप व्यापार करुथिबार बलांगीर एसडीपीओ कहिछन। घटनार पुलिस जह तदन मूल करिछे। और एसपी बलांगीर निर्देश क्रमे गोटे स्पेशल स्क्वाड से जो माने एनडीपी फोरेक्स केस रे आगु विभिन्न फरवर्ड होती जो माने थिले माने मेन लोक गुड़ा फरवर्ड बिक्री आनिकी बिक्री करते तो से बाहर अच्छा तो से सर्वेलांस स्केलिंग अच्छा एवं से ये गोलू एल रघुनाथ अग्रवाल जो लुहासिंगा लरमा थाना एरिया सी जेल मेडिकल लीव रे आसी मेडिकल लीव रे आसिकी से जो सिंडिकेट चलती रैकेट एवं तार जो ललित वाजपेयी सहयोगी मगामरार क्षमानिधि पंडा क्षमानिधि मेहर एमाने पूरा प्रति 6 दिन 7 दिन गोटे हफ्तार गोटे ट्रिप माने 5000-7000 बोतल आणुंट हाई रेट रे बिक्री कर आज अरेस्ट कर फरवर्ड करा।